सर्दी जुकाम जो है ना, ये एक ऐसा बहाना है कि इससे बड़ा ज़बरदस्त बहाना और होता है कि पेट में दर्द हो गया, ना कोई देख सके ना समझ सके। सर्दी जुकाम तो फिर समझ आता तो इसके लिए सबसे बेहतर चीज़ मैं बताता हूँ आपको, पंचम हल्दी हो, 5 हल्दियों का मिश्रण है, उपलब्ध है गूगल पे सब चीजें। तो पंचम हल्दी जो है उसकी 2 चुटकी और उसके साथ 1 चुटकी हींग, 1 चुटकी उसके अंदर डालना है अपन ने काली मिर्च। वो गर्म दूध में भी डाल सकते हैं या गर्म पानी में डाल सकते हैं। इसको अच्छे से लेकर के रात को सोएंगे तो सुबह तक सर्दी जुकाम छूमंतर।